हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज सुबह सुबह मैं आ गई हूँ। आज वेमू के स्कूल जाना है। वेमू के स्कूल मुझे तो छोड़ने जाना ही है, लेकिन वेमू के स्कूल में आज वेमू यूनिफॉर्म में नहीं जाएंगे, क्योंकि आज वेमू के स्कूल में पूजा है। तो वेमू के स्कूल में पूजा है, तो इसलिए वहाँ पे बुलाया गया है कि वेमू लोग मतलब बच्चे ट्रेडिशनल ड्रेस में आए, क्योंकि आज वहाँ पे कन्या पूजन और बटुक पूजन है। तो वेमू मेरे बटुक हैं, तो आज बटुक पूजन होगी, इसलिए ये अपना ट्रेडिशनल ड्रेस पहन के जाएंगे। इनके पास था लेकिन वो छोटा हो चुका था, जो वेदू के काम आ रहा है। तो कल रात को ही जाके इनके डैडी लेके आए हैं इनके लिए ड्रेस। तो ये अब अपना पहनेंगे, रेडी होंगे। अब स्कूल का टाइम हो गया है, तो ये निकलेंगे भी। तो अभी नहा वहाँ के बैठे हैं ये। वेमू बोलो हाय। हाय। तो बोले मैं स्कूल जा रहा हूँ। ले बदमाशी शुरू, स्कूल जा रहा हूँ जो भी है। अब ये रेडी करते हैं हम इनको। वेमू की ट्रेडिशनल ड्रेस है ये जो कल आई थी। ये कुर्ता पजामा है। वेमू पहन के अब कैसे दिखते हैं ये मैं देखूँगी। ऐसे देखने में तो हम लोग को बहुत बढ़िया लगा था। ड्रेस पहन लेंगे अपनी। हाँ तुम बात लगे क्या ले मुझे, ठीक चल इसमें चल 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 पहन। अरे वाह गुड। चलो ये भी पहनो, ये भी पहन। अरे वाह गुड। मेरा बेटा, ये तो राजा बेटा बन जाएगा। तो राजा बेटा बन जाएगा क्या तू? राजा बेटा बन जाएगा ना। मैं तो हम पूजा करोगे ना, तो ये हाथ में नहीं लगेगा। ये भी अरे वाह गया वो नहीं पा रही है नहाने के बाद भी। डैडी को नमस्ते करो। नमस्ते नमस्ते। हाई फाइव। शेक हैंड। बाय। थैंक यू। ये मेरा गुड्डा पिता है और बाल में नहीं था क्या ऐसा। दोनों पहनते दोनों पहनते। अरे वाह अरे वाह अरे वाह राजा पिता बन गया ये तो। नेताजी रेडी हो चुके हैं, बाहर डॉगी भौंक रहा है तो उसको देख रहे हैं। वेमू डी फॉर भाई, डी फॉर डॉग। ऐसे बोलता है। हाँ खड़े हो गए हैं तैयार होके। चलो अब सैंडल पहनो और स्कूल चलते हैं। वेमू रेडी होके चल दिए हैं स्कूल। अब वेदू भैया को छोड़ने जाना, तो वेदू भी उठ के यहाँ बैठ चुके हैं गाड़ी में। वेदू कैसा फील हो रहा है भैया को छोड़ने जाने में? तुरंत उठे हैं और बैठा दिए गए हैं गाड़ी में। हाँ क्या हुआ? वेमू आज टिफ़िन भी नहीं ले जाएंगे और पानी जी ड्राइव करने लगे हैं। वेमू टिफ़िन इसलिए नहीं ले जाएंगे क्योंकि आज इन लोग का लंच वहीं पे मिलेगा ना वेमू। वेदू भैया को स्कूल छोड़ दिए हैं, अब घर चल रहे हैं। कुछ इनको रास्ते में से सामान भी लेना है, तो ये वेदू चलते जा रहे हैं अब ना वेदू। और वेदू को टॉफ़ी भी मिल गया खाने के लिए। कहाँ से? तो टॉफ़ी कहाँ मिला था बेटा? टॉफ़ी निकाल क्यों रहा है? ऐसे कौन खाता है टॉफ़ी? अच्छा मुंह में से दिखा दिए निकाल के मैं टॉफ़ी खाता ना वेदू। स्माइल कर दो, स्माइल। अरे स्माइल करेगा। अच्छा निकाल के स्माइल करेंगे। टॉफ़ी निकाल के तब स्माइल कर रहे हैं। हाँ अब खा लो। अच्छा अब खा लो। अब स्माइल हो गई, वेरी गुड। अब बोलो हम लोग अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। मुंह में टॉफ़ी है तो बोल ही नहीं पाते, सब कुछ निकाल के बोलना पड़ता है। चलो कोई बात नहीं, हम बोल दे रहे हैं बाय बाय। बाय बाय बोलो।